हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्निकल पंडित। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैंने एक वायरलेस कीबोर्ड मंगाया है जो आप अपने मोबाइल में वर्क कर सकते हो और अपनी स्मार्ट टीवी में भी वर्क कर सकते हैं। आप एक ही जगह बैठे अपने सर्च कर सकते हैं और इसके अंदर आपको एक माउस पैड भी मिलता है जो बहुत सही है और ज़्यादा बड़ा तो नहीं मिलता, छोटा सा मिलता है। और मैंने इसको 500 रुपये में, मतलब 500 रुपीज़ में मंगाया है और बहुत चीपेस्ट लगा था मेरे को ये उसके अकॉर्डिंग। और वायरलेस है, सबसे अच्छी बात तो ये है। तो ये हमको अमेजोन से डिलीवर्ड हुआ है और ये मेरा एड्रेस है, तो मैं इसको ब्लर कर दूंगा। और तो अपन इसको अपन अनबॉक्स करते हैं। तो अमेजोन से ख़रीदा था तो मेरे को लगता है कि अच्छे से वर्क करना तो चाहिए। और बहुत छोटा सा है ये, ज़्यादा बड़ा नहीं है। और हमको बॉक्स के अंदर बस, मतलब पैकेट के अंदर बस यही मिलता है। पैकेट पूरा खाली है तो पैकेट को हम साइड रखते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा खुला हुआ है ये, कोई बात नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं मिनी कीबोर्ड लिखा गया है और इसकी कुछ यहाँ पे इमेज बनाई गई है और इसका देखा आप सकते हैं, अब यूज़ है, यूजेस इसके ये यूजेस है। और पीछे यहाँ पे कुछ कुछ लिखा हुआ है आप पढ़ सकते हैं वीडियो पॉज करके। गाइस इसको इग्नोर करना, मेड इन चाइना है पर अपने इंडिया में बनता है ये। पैकेजिंग बस चाइना वाली कर रखी है। यहाँ पे इसकी MRP 2000 लिखी है पर हमको ओनली 499 का पड़ा है। तो चलिए अपन इसका अनबॉक्स करते हैं। और इसके अंदर हमको बस ये सब चीज़ें मिलती हैं। सबसे पहले तो हम ये यहाँ पे हमको इनका एक कैशबैक वाउचर मिलता है जो आई थिंक कोई काम का नहीं है, पहले भी मैंने करके देखे, कुछ फ़ायदा नहीं होता इनका। और हमको USB टू माइक्रो USB का यहाँ पे केबल मिलता है, ये भी बहुत सही है। और यहाँ पे हमको एक अपना मेन जो डिवाइस है वो मिलता है और बहुत अच्छा है, मेरे को तो बहुत प्यारा लगा, डिज़ाइन भी अच्छा है इसका। और यहाँ पे हमको इसका यहाँ पे वारंटी क्या, सॉरी यहाँ पे इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे यूजेस हैं इसके। यहाँ पे Xbox हो गया, पैड या तो आपका आईपैड या PC हो गया या आपके एंड्रॉयड TV बॉक्स हो गया, बहुत सारी चीज़ों में वर्क करते हैं। और सबसे स्पेशल है मोबाइल में वर्क कर सकते हैं। आज आपको मैं मोबाइल में वर्क करके दिखाऊंगा। और यहाँ पर ये देख सकते हैं इसमें सारे अल्फ़ाबेट लिखे हैं। कुछ कुछ चीज़ें तो ऐसी है जो हमको पता भी नहीं है। और यहाँ पे हमको पीछे ये हमारी बैटरी डलती है और सबसे अच्छी बात है चार्जेबल है। तो वो तो आपको सबसे अच्छा लगा होगा। ये हमारा डोंगल है जो अपनी TV और Xbox में लगेगा। आपको निकाल के दिखा देता हूँ, मैं आपको निकाल के दिखा दूंगा। अभी पता नहीं है वो कैसे निकलता है, तो मैं आपको निकाल के दिखा दूंगा थोड़ी देर में, क्योंकि ये बहुत यूनिक चीज़ है। और यहाँ पे आपको ये ट्रैक पैड मिलता है जो छोटा सा है पर बहुत सही है ट्रैक पैड। आपको यहाँ पे 1 2 3 वगैरह बिल्कुल जैसे आपके मतलब जितने बड़े जो कीबोर्ड होता है, बहुत बड़े बड़े कीबोर्ड होते हैं, उनका ही बिल्कुल मिनी रूप दिया गया है, सबसे छोटा रूप दिया गया है। और मैं आपके ये सारे बटन यूज़ करके दिखाऊंगा कि इन सारे बटन का क्या काम आता है। तो चलिए अपन अपने मोबाइल से कनेक्ट करते हैं। ये चार्ज नहीं था तो मैंने इसको थोड़ी देर चार्ज कर लिया था, फिर ही मैं सोचा फिर ही वीडियो बनाता हूँ। और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो हम इसका वो निकाल लेते हैं, इसका है अपना डोंगल। तो यहाँ पे हमने इसका डोंगल निकाल लिया। और अब इसके बटनों के ऊपर आते हैं अपन, जो बहुत ही ज़्यादा मेरे को अच्छे लगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी आवाज़ भी आ रही है और अच्छी तरीके से वर्क कर रहे हैं। और यहाँ पे इसका ट्रैक पैड भी बहुत सही है। यहाँ पे आपको बहुत सारे बटन मिलते हैं जो मैं आपको सबकी फ़ीचर्स बताऊँगा। और सबसे स्पेशल मैं आपको इसकी गेमिंग भी करके दिखाऊँगा, जो किसी ने आज तक ऐसे नहीं दिखाई होगी, और दिखाई भी होगी तो मुझे पता नहीं है। मैं आपको पर इसकी गेमिंग करके दिखाऊँगा। चलो इसको अपन टर्न ऑन करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एक बटन देखने के लिए मिलता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे अपन को इसका बटन आ गया है कि ये कनेक्ट है या नहीं। और यहाँ पे हम कोई बटन दबाएंगे तो ये अलग लाइट ब्लिंक करेगी, आप देख सकते हैं। और तो अपन को अपना डोंगल लेना है। और सबसे अच्छा फीचर है जो मैं आपको बता दूं तो इसका एक, आप देख सकते हैं लाइट आपको चालू नहीं मिलेगी,
तो आपको सिंपली क्या करना है, F2 को लेना है और अपना ये यहाँ पे अपना FN दबा देना है, तो आपकी फिर लाइट जलेगी। और आपको इसके कलर चेंज करने के लिए आपको F2 को दबाना है और आपको ऐसे स्लाइड करना है, तो इससे आपकी लाइट भी चेंज होएगी। आप देख सकते हैं, अब आप देख सकते हैं लाइट चेंज हो रही है। अब आप कोई भी लाइट पे सेलेक्ट कर सकते हैं, तो ये इसका बहुत स्पेशल फीचर है। सबसे अच्छी तो इसमें लाइटिंग लगी मेरे को, और जो आप नाइट में भी यूज़ कर सकते हैं। और गाइस गारंटी देता हूँ 500 रुपीज़ में सबसे अच्छा प्रोडक्ट यही है। और गेमिंग भी करते हैं इसकी। तो आपको इसको कनेक्ट करने के लिए दो आपको एक कनेक्टर चाहिए। ये तो आपको टाइप सी वाला है, सॉरी ये आपका माइक्रो यूएसबी वाला है, और ये अपना टाइप सी वाला है। तो अपन को अब अभी टाइप सी की ज़रूरत है। तो बस अपन को कुछ नहीं करना, अपन को मोबाइल के अंदर ये इंसर्ट करना है। और नहीं हो गया क्या, अपने मोबाइल के अंदर इंसर्ट कर दिया। उनको बस इजीली इसमें डोंगल लगा देना है। बेल लग जा। तो यहाँ पे गाइस अपना डोंगल लग चुका है, हमको ऊपर नोटिफिकेशन भी आ गई है, यहाँ पे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे अपना डोंगल लग चुका है। और अब अपन को कुछ नहीं करना, बस अपन को इसको ऑफ करके टर्न ऑन वापस से करना है, और अपना कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अपना कनेक्ट हो चुका है। और यहाँ पे अपन माउस हिलाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। और मैं आपको अच्छे से जूम करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कि हम जैसे कि बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। और हम इससे कुछ ओपन भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्ले स्टोर अपना ओपन हो चुका है। और स्क्रॉल भी कर सकते हैं हम। यहाँ पे हम डबल टैप करेंगे तो यहाँ पे स्क्रॉल होगा, तो ये भी फीचर बहुत अच्छा है। तो और डबल प्रेस से यहाँ पे अपना ये ओपन हो जाएगा। रुकिए, जो वर्क नहीं कर रहा है, कोई नहीं, चलो अपना यही बहुत है। और सबसे स्पेशल मैं आपको गेमिंग करके दिखाऊंगा, जो बाकी सारे लोग नहीं दिखाते हैं। यहाँ पे अपना अपना नहीं, पहले गेमिंग करने से पहले हमको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, इसका नाम ऑक्टोपस है। तो हम सर्च कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया है, और अब अपना ऑक्टोपस आ चुका है। और हम इसको इजीली इंस्टॉल कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपना ऑक्टोपस ऐप यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। और सॉरी फोकस नहीं हो रहा है, अभी मैंने मोबाइल चेंज करा है इसलिए। वहाँ पे अपन अलाउ कर देंगे। और यहाँ पे हमको फ्री फायर आ गया है, और यहाँ पे अपन ऑलवेज कर देंगे। यहाँ पे अपन को कुछ सेटिंग पूछता है जो हमको यहाँ पे ऑलवेज कर देनी है। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ ऑलवेज कर दिया है, और अपन को बैक आ जाना है, और अपन को अब इस ऐप को ओपन करना है। थोड़ा टाइम लेगा, कोई दिक्कत नहीं है। फ्री फायर के लिए अब सब कुछ कर सकते हैं अपन। बैक आ जाएंगे। स्किप कर देना है। और अपना यहाँ पे फ्री फायर ओपन हो चुका है। जब तक अपना फ्री फायर ओपन हो रहा है, तब तक अपन इसको सेट भी कर लेंगे। तो यहाँ पे अपन इसको अपने, तो गाइस हम ना ओपन कर तो लिया, पर ये क्या हो रहा है, अपने फिर जो मतलब आप मैंने अपनी आईडी अपने फेसबुक से बना रखी है, तो यहाँ पे फेसबुक से लॉगिन नहीं हो रहा है। तो मैं आपको अभी अपने गेस्ट आईडी से बना के दिखा देता हूँ, मतलब दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको ऑक्टोपस के ऊपर ये लोगो आ जाएगा, वहाँ से आप फिर कस्टमाइज़ कर सकते हैं अच्छे तरीके से। तो इजीली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो कस्टमाइज़ तो आपके ऊपर है, आप अपनी तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो मैं कस्टमाइज़ कर लेता हूँ, फिर आपको गेम प्ले खेल कर भी दिखाता हूँ कि कैसा गेम प्ले होता है इसमें। तो गाइस देख सकते हैं कि अब यहाँ पे मैंने इसको सेट कर लिया है।
और ये अपने W दबाने से यहाँ पे आगे भागेगा और यहाँ पे अपने S दबाने से पीछे आएगा। और S अपने A से लेफ़्ट और D से राइट। तो ये देख सकते हैं कि आप बहुत अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। तो आप देख सकते हैं ये C से अपना उठक बैठक लगाएगा। और ज़्यादा कुछ तो नहीं है, मेरे को तो खास गेमिंग के लिए खास नहीं होगा कि इसमें सारे कंट्रोल्स वर्क नहीं कर रहे हैं, तो गेमिंग के लिए इतना खास नहीं है यहाँ पे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे कि अपने यहाँ पे के से ही जंप का मारता, पर ये जंप नहीं मार रहा। यहाँ पे स्पेस से ही लेटता, पर ये लेट भी नहीं रहा है। तो सारे बटन तो इसके प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहे हैं, पर ये आगे पीछे ज़रूर हो रहा है। तो अब गेमिंग के लिए तो आप इसको यूज़ नहीं कर सकते, पर अब मैं आपको इसकी मतलब आपसे इसको देखते हैं। आप आगे जा रहा है, अपने पीछे आ रहा है। अब देख सकते हैं आप आगे पीछे तो अच्छे से वर्क कर रहा है, पर आप गेमिंग के लिए इसको गेमिंग के लिए आप ढंग से इसको यूज़ नहीं कर सकते, देख सकते हैं। तो चलिए अब उसका अब नॉर्मल टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अब आपको दिखाऊँ मैं, ये वर्क कर तो रहा है, देखो आप ये। पर ये पता नहीं कोई दिक्कत है इसमें, जो इसका जो ये अपना जो ये है ना कनेक्टर, इसमें कोई दिक्कत लग रही है मेरे को, क्योंकि बार बार डिस्कनेक्ट हो जा रहा है। और ना प्रोडक्ट तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, आप देख सकते हैं। मैं लिख रहा हूँ तो यहाँ पे सब कुछ हो रहा है, और अपने यहाँ पे स्पेस का बटन भी दब रहा है। बस गेमिंग में इशू आ रहा है, गेमिंग नहीं कर सकते हैं आप, गेमिंग के लिए बेकार है ये। यहाँ पे अपना ये भी वर्क कर रहा है अच्छे से स्क्रोलर। तो प्रोडक्ट तो बहुत अच्छा है, अपने टीवी में आप यूज़ कर सकते हैं इसको, और टीवी के लिए तो बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। आप एक ही जगह बैठ के मतलब सर्च वगैरह सब कुछ कर सकते हैं स्मार्ट टीवी वगैरह में। तो मुझे तो प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, और डिज़ाइन भी अच्छी है और बिल्ड भी अच्छा है। इसके बटन भी बहुत ज़्यादा स्मूथ है, इजीली दब रहे हैं, और मेरे को तो प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा। आप इसको परचेज़ कर सकते हैं, नीचे लिंक है। और तो मेरे को 500 रुपीज़ का पड़ा था, 500 रुपीज़ के हिसाब से ज़्यादा महंगा भी नहीं था। तो मैं होप करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बंद करना अब। चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? Behind closed doors, I'm a fool for your love.